CHSL प्री का रिजल्ट आ चुका है भाई। कट ऑफ गई है यार, एक नंबर की मस्त वाली हाई। अब चेक करेंगे अपना रिजल्ट कि हुआ है या नहीं हुआ है। भाई CGL से मेरिटेड होने के बाद डर सा लग रहा है जजूरिया सर्च करते हुए। बड़ी हिम्मत करके सर्च तो कर रहे हैं हम, बस हो जाए यार इस बार ये तो बस। भाई कट ऑफ पे आते हैं सबसे पहले तो यार। तो सबसे पहले अपनी चलते हैं वही वेबसाइट पे एज यूजुअल। मैं सुबह मॉर्निंग में उठा एंड आई जस्ट चेकड कि भाई सबसे पहला मेरा काम यही होता है यार कि कौन सा रिजल्ट आया है और कौन सा फॉर्म निकला है। तो भाई मैं गया इस पे और फिर मैंने देखा यहाँ पे CHSL का रिजल्ट आ गया है 2022 का। और साथ ही साथ भाई यहाँ पे FCAT का फॉर्म भी निकल गया, उसके बारे में बाद में बात करेंगे। CHSL के रिजल्ट को देखते हैं। रात को डिक्लेयर हो गया था रिजल्ट, बट यस्टरडे आई स्लेप्ट बहुत जल्दी, तो मैं तो 9 बजे से पहले ही सो गया था लगभग। तो सुबह सुबह उठ के रिजल्ट देखा था। तो कट ऑफ की बात करते हैं सबसे पहले। कट ऑफ की अगर हम देखें तो ये 9 से लेके 21 तारीख तक एग्ज़ाम हुआ था आपका। एंड ये जो आप देख रहे हैं इस बार क्या क्या है कि मिक्स करके एक ही कट ऑफ बना दी गई है, इसलिए कट ऑफ हाई जाने के रीज़न यही है। मतलब अलग अलग डिफरेंट जो भी कट ऑफ हुआ करती थी डाटा एंट्री ऑपरेटर या बाकी पोस्ट के लिए, वो सबको हटा के एक ही कट ऑफ बना दी गई है सिंगल। बच्चे तो अभी भी काफ़ी बच्चों ने क्वालिफाई किया है, लगभग 40,000 से ऊपर हैं बच्चे। कट ऑफ अगर हम देखें तो UR की कट ऑफ 158, मतलब काफ़ी ज़्यादा हाई कट ऑफ है, मायने रखती है भाई 200 में से 158। वहीं दूसरी ओर CGL के अंदर इतनी कम कट ऑफ थी, यहाँ पे बहुत ज़्यादा हाई है। वैकेंसीज पे डिपेंड करता है और बाकी फैक्टर्स भी हैं। एंड OBC की कट ऑफ इज़ 154 एंड बाकी कैटेगरीज को हम देखें तो SC की 136 एंड ST की 126। एंड मार्क्स जो हैं जैसे कि CGL के नोटिस के अंदर दे रखा था कि मार्क्स जो है आपके शॉर्टली डिक्लेयर होंगे वेबसाइट पे। एंड वही पेपर 2 कब है? पेपर 2 26 तारीख को, इसका नोटिस तो पहले आ चुका था। अब देखते हैं कि अपना नाम लिस्ट में है नहीं है। तो लिस्ट तो मैंने चेक जो करी थी, तो एज यूजुअल मेरा काम क्या रहा सबसे पहले, कुछ नहीं, Ctrl+F एंड देन JJORI जजोरिया। ये हमने किया जजोरिया सर्च लिस्ट में, 3 जजोरिया निकल कर आए हैं। ये जो आप देख रहे होंगे सिंगल जजोरिया, कैटेगरी कोड 6 यानी कि OBC। 99.99% चांसेस आर देयर दैट दिस इज मी एंड सम अदर 2 जजोरिया भी और भी हैं भाई। बट इनका अलग ये है कि ये लोग SC के अंदर आते हैं। आई डोंट नो हाउ दे आर डूइंग दैट, बट दीज जजोरिया आर इन SC। और यहाँ पर एक जजोरिया और है, जितेंद्र जजोरिया, ये भी SC के अंदर है, बट अपने वाला भाई OBC के अंदर आता है। ये रहा रोल नंबर को एक बारी चेक कर लेते हैं ज़रा कंफर्मेशन के लिए बस। भैया मैंने 3-4 फोल्डर बना रखे हैं अलग अलग, जो अपने एग्जाम पेंडिंग वाले अलग हैं और रिजल्ट पेंडिंग वाले। तो रिजल्ट पेंडिंग के अंदर मैंने इसे डाल रखा था, ये एडमिट कार्ड। तो रोल नंबर को किया कॉपी एंड देन फॉर द कंफर्मेशन वी वेंट यहाँ पे किया पेस्ट एंड या बिंगो यस, अपना रोल नंबर है प्री के लिस्ट में। अब तैयारी करनी है मेंस की। सिलेबस ऑलमोस्ट सेम है, बस कंप्यूटर एक्स्ट्रा में पढ़ना पड़ेगा। 26 तारीख आने ही वाली है नेक्स्ट मंथ, ज़्यादा टाइम है नहीं मेंस की तैयारी के लिए कुछ। फाइनली अपना नाम तो लिस्ट में आ गया है CHSL प्री के अंदर। कट ऑफ है भाई वो काफ़ी हाई गई है, मस्त वाली एकदम एक नंबर, सबको मिला के कर देगा था। वही रीज़न बन रहा है भाई कट ऑफ हाई जाने का, बट कोई नहीं, मेंस के लिए पढ़ेंगे। और जिन भाई बंधु का क्लियर हुआ उनको मेरी तरफ से कंग्रेचुलेशंस। और एक ही लास्ट मैसेज की हसल करो, बसट नहीं। मेरिट आउट हो गए, मैं भी मेरिट आउट हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, इतना आगे आगे मेहनत करते रहेंगे, गिव अप नहीं करेंगे, आगे और भी अपॉर्चुनिटीज आने वाली हैं और आती रहेंगी। तो तैयारी करते रहेंगे तो अपने आप रिजल्ट निकलेगा, कहीं ना कहीं होगा। एंड तो और CHS के रिजल्ट के साथ साथ SSC ने अपनी वेबसाइट पर 2 नोटिस और डाले हैं। एक तो नोटिस उन्होंने डाला है भाई ये आपके स्टेनोग्राफर की वैकेंसीज को लेकर। इस बार स्टेनोग्राफर की वैकेंसीज हैं वो काफ़ी अच्छी हैं। C की अगर हम देखें तो 389 है, और अगर हम D के अंदर जाएं तो भाई ये 1540, मतलब काफ़ी ज़्यादा वैकेंसीज हैं हर बार के कंपेरेटिव अगर हम देखें तो, मतलब ऑलमोस्ट 10 टाइम्स हैं। और साथ साथ एक बड़ी उम्दा खुशखबरी और है, वो ये है कि 2023 का एक रिवाइज कैलेंडर फिर से आ गया है यहाँ पर। अगर आप देखें यहाँ स्क्रीन पे तो यहाँ पे काफ़ी सारे एग्ज़ाम्स के बारे में आपको डिटेल में विस्तार में बताया गया है कि भाई ये एग्ज़ाम होने वाले हैं। ये CHSL का एक और Tier 1 जो 2023 वाला है, अगस्त के अंदर आपका होगा, जो भी अपकमिंग एग्ज़ाम है। एंड उससे पहले आपका CGL भी होगा जुलाई में, फिर सिलेक्शन पोस्ट 11 का भी एग्ज़ाम है, फिर लद्दाख वाले का भी, और MTS का तो अभी चल ही रहा है मई वाला, फिर जून में एक और सेशन है। एंड इसके बाद फिर हम अगर आगे जाते हैं तो अगला वाला स्टेनो भी आने वाला है, GST है, कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव फिर से आएगा दिल्ली पुलिस का। एंड देन फिर MTS का, दिल्ली पुलिस का सिविलियन भी है, स्टेनोग्राफर भी फिर से आ गया है, एक और लिमिटेड डिपार्टमेंटल है, ये तो आपका नहीं है, मतलब जो पहले से हैं वो काम कर रहे हैं उनके लिए।
एंड हाँ, एक और डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम है एलडीसी के लिए 2019-20 बैच वाले जो बंदे हैं उनके लिए, एंड सीएसएस सर्विस का भी ओके। बाकी सारे एग्ज़ाम तो लिमिटेड डिपार्टमेंटल वाले हैं, तो ये वाला एक नया ऐड ऑन हुआ है, बाकी सब चीज़ें सेम है जो आपकी थी एमटीएस वगैरह का। तो बस यही कहूँगा कि आगे की तैयारी करते रहो। सीजीएल का प्रीव्यू आने वाला है जुलाई के अंदर, एंड आगे एक और सीएचएसएल निकलेगा, फिर दिल्ली पुलिस वाले एमटीएस कांस्टेबल भी हैं, एंड फिर नॉर्मल कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव वाले भी हैं। तो बस तैयारी करते रहो, और साथ साथ एक चीज़ करना बिल्कुल मत भूलना, वो है अपने भाई दासर करेगा को इंस्टाग्राम पे फॉलो करना, और साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो पसंद है तो लाइक कर देना, दोस्तों से शेयर भी कर देना जिनका सीएचएस पूरी का रिजल्ट आया है। और बस यही कहूँगा कि तैयारी वैयारी करते रहो और गिव अप मत करो। गिव अप करने का मन करे तो मेरे को आगे देख लेना, यहाँ पे आपको भरपूर मोटिवेशन या पॉजिटिविटी फील होगी, आई अश्योर यू फॉर दैट। और अगर लगे आपको कि तैयारी करने के बाद भी रिजल्ट नहीं आ रहा है, कहीं ना कहीं दिक्कत आ रही है, तो अपने आप को सेल्फ एनालाइज करो, जैसे कि मैंने करा है कि हाँ भाई मुझे पता है कि मेरे डाउट क्यों हुआ था, मैं सेल्फ एनालाइज करके उसको मेहनत कर रहा हूँ। तो मैं वही आपसे भी सेम उम्मीद करता हूँ कि आप भी ये करें और रिजल्ट लेकर आएँ। बस कट ऑफ हाई जाने पे शो क्या गम ना मनाएं, कट ऑफ हाई नहीं गई है, आपके मार्क्स कम थे, इस चीज़ को एक्सेप्ट करें और आगे बढ़ें और अपने मार्क्स को हाई लेकर आएँ, क्योंकि भाई जिनके मार्क्स ज़्यादा थे सिलेक्शन तो उनका भी हो ही रहा है ना। तो आप कोशिश करो, मेहनत करो, मार्क्स आपके हाई आएंगे, बस सेल्फ एनालाइज करना ज़रूरी है। Bye bye, take care. This is all from my side. Your Sarkari guy, not just in government employee.